दोस्तों, पंजाब बनाम मुंबई का मुकाबला बारिश की वजह से फिलहाल रुका हुआ है। पंजाब ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया था, लेकिन तभी से लगातार हल्की बारिश हो रही है। मैच सुबह के 7:30 बजे शुरू होना था, लेकिन अब तक टॉस के अलावा कुछ नहीं हो पाया। हालांकि बारिश बहुत तेज नहीं है, इसलिए फैंस को उम्मीद है कि मैच जल्दी शुरू होगा। सुबह के 8:15 बजे शुरू होने की उम्मीद थी, लेकिन बारिश फिर से शुरू हो गई। अब जो अपडेट आ रही है उसके मुताबिक मैच करीब सुबह के 9 बजे तक शुरू हो सकता है। फिलहाल सभी की निगाहें मौसम पर टिकी हैं और दुआ यही है कि बारिश थमे, मैच शुरू हो और हमें एक शानदार मुकाबला देखने को मिले।